coming to the home department, sir, department has been given an allocation of rupees 9,563 crores in the current year, as against the allocation of rupees 9,599 crores in the year 23-24 budget. During the debate on the state budget, both the CM Saab and Bhatti Saab patted themselves for the law and order situation and asserted that the crime was were controlled after the Congress came to power. However, there is a sudden spurt in murders and other crimes in the Twin Cities as well as other part of the state. In the recent weeks, many daylight murders have taken place on busy places in the Twin Cities and elsewhere in the state. The case of crime against women are also on the increase in the state capital as well as other parts of the state. Sir, before going into that, myself and my learned friend Harish Rao Saab had spoken about the murders and the government gave a reply. Aur uske baad mein kali sheher Hyderabad mein do khatl hue, teen khatl hue. To aap bataiye law and order kahan hai? Aisa dikh raha hai sir ke when I say that task force was formed to keep the criminals under control, keep a watch under the watch over the criminal activities, and for the fast, you know, tezi ke saath criminals ko pakadne ke liye task force ki tashkeel di gayi thi. Lekin ab task force kya kaam kar rahi hai? Task force raat hote hi dande nikal ke maar rahi hai. And sir, I have the figures now with me, which I will say is that kitne khatal hue, kitne log mare hain raaton mein. Task force criminals ko maarne ke liye thi, task force मासूम सिटीजन्स को मारने के लिए नहीं है, और टास्क फोर्स का काम क्रिमिनल्स को पकड़ना है. लेकिन टास्क फोर्स रात के अंधेरे में जा रही है मार रही है. रात में पुलिस लोगों को सुलाने में इतना मसरूफ है कि दिन में सो रही है और दिन में खतल हो रहे हैं. यही होगा, रात भर इतना थक जा रही बिचारी हमारी पुलिस, सो जाओ बोलने में खुद जाग रहे हैं और दिन में खुद सो रहे हैं और खतल दिन में हो रहे हैं. आप बताइए साहब, क्या मुझे हक नहीं है अपने घर के बाहर खड़े रहने का? क्या मैं अपने घर वालों की बीमारी पर जाकर दवा नहीं ला सकता? क्या मेरी जरूरत के लिए मैं नहीं जा सकता? क्या मैं आईटी के एम्प्लॉयज मासूम लोगों को भी मारा जा रहा है? और फिर पुलिस पहले फ्रेंडली थी, आई हैव द वीडियोज इन विच दे आर सेइंग नो मोर फ्रेंडली पुलिस. तो क्या जालिम पुलिस है, जुल्म करने वाली है? गांजा आ रहा है खामोश, ड्रग्स आ रहे हैं खामोश, जुआ हो रहा है खामोश, सट्टा चल रहा है खामोश. अरे हर पुलिस स्टेशन को मामूल है, मैं कह रहा हूं खुल के, किसी से डरता नहीं हूं, खुल के कह रहा हूं, हर पुलिस स्टेशन को मामूल है. ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर, आई वुड लाइक टू कम ऑन रिकॉर्ड एंड से दैट वन एसीपी रैंक कॉल्स मी अप एंड सेज अकबर साहब, आपके एरिया में पुलिस स्टेशन बनाने के लिए आप जरा कुछ कॉन्ट्रीब्यूट करिए, मदद करिए. आई वॉज वेरी ओपन टू माई सेड माई कॉन्ट्रीब्यूट. क्या तुम्हारे पास जो मामूल आ रहा कम हो गया, खत्म हो गया, उससे नहीं बना सकते? घरा बनाने के बजाय पुलिस स्टेशन बनाओ. सर व्हाट इज दिस यू टेल मी सर? ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर, द गवर्नमेंट नीड्स टू लुक इन टू दिस. मासूम आदमी घर के बाहर खड़ा है, मार रहे हैं. अरे आप क्रिमिनल्स को मारो, गांजा लाने वाले को मारो, आप वो सट्टा करने वाले को मारो, वो रेप करने वाले को मारो. काचीगुड़े पे रेप हुआ, कैसा रेप हुआ? बच्ची के साथ गांजा पिलाकर नशा करके उसका रेप किया गया. ये लॉ एंड ऑर्डर है. आप बताइए कि सर ओवरऑल क्राइम रेट इन तेलंगाना इज इंक्रीज बाय नियरली 9% इन 2023 कंपेयर टू द प्रीवियस ईयर. सर द टोटल ऑफ 2.13 लाख केसेज वे रजिस्टर्ड बाय द पुलिस ड्यूरिंग द ईयर 2023 ईयर, up to 8.97% compared to the last year, while 16,339 cyber crime cases booked in 2023 as against 13,895 last year, sir, which is an increase of 17.59%. Minister saab bole ke nahi increase nahi hua, I am giving the data sir. So loss of property to theft was a tune of 151.78 crore in a significant development. 53.82% of loot was recovered, much better than the 50% recovery rate in the year 2022. So there has been a decline in road accidents from 6,432 cases in 22 to 6,362 cases in the year 23, sir. So with regard to conviction, while the overall conviction rate was
41% in 23. Life conviction increased by 39% from 168 in 22 to 232 cases in 2023, sir. Sir, a comparative statement of crime in 2023 year as against 2022 showed that there were more cases of murder for gains, dacoity, burglaries, murdering, rioting, kidnap, abduction, hurt cases and cheating cases, rape. Rapes were 9 cases, sir, robberies by 6 cases. Significant drop of about 23 was culpable homicide, sir. Crime against women in the state rose by 5% over the last year, 2022, over 50% crime against women as a dowry, sir. Sir, ye crime badh raha hai. Auraton pe mazalim badh rahe hain. Law and order wo ho raha hai. Lekin hamari police, aur sir, ye yesterday I went. Mere ghar se nikal ke main 11 baje I had to go attend one marriage. I went, sir. 10:30 बजे ओल्ड सिटी में लाठियां बरसाते हैं पुलिस कमिश्नर्स ऑफिस के सामने नीलोफर होटल और वो शराब की दुकान पूरी जबरदस्त. मैं दावत से जाकर आने के बाद भी 12 बजे तक खुला है. कमिश्नर साहब की आंख बंद है या फिर कमिश्नर साहब के ऑफिस में वो पुलिस डिपार्टमेंट के ऑफिस में जो भी डिग्निटरीज बड़े आते हैं तो पूरी चाय स्नैक्स और बॉटल्स पूरे वहां से आ रहे बोल के बंद नहीं कर रहे उनको और गरीब को बंद करते मारते पीटते आपकी आंख के सामने दुकानें खुल रहे और आपको दिखाई नहीं देता. लेकिन पुराने शहर के गरीब लोग घर से बाहर निकलते हैं आईटी में कॉल सेंटर से घर को वापिस आ रहे हैं तो मार रहे हैं पीट रहे हैं. ये क्या जुल्म है बताइए आप. मैं आज ये बात कह रहा हूं और ये भी बात कह रहा हूं पैनल स्पीकर साहब अगर हरीश राव साहब भी मेरे साथ आना चाहते हैं मैं अपनी तरफ से एक पीआईएल डालने वाला हूं हाई कोर्ट में पुलिस के खिलाफ उनकी जुल्म और नाइंसाफी के खिलाफ अगर ये बंद नहीं होगा. इफ आई गो टू द कोर्ट इज गोइंग टू क्वेश्चन मी एंड आस्क मी यू आर अ लेजिस्लेचर यू आर अ फोर फ्लोर लीडर ऑफ योर पार्टी यू आर अ सीनियर लेजिस्लेचर व्हाई हैव यू नॉट स्पोकन इन द हाउस अबाउट दिस इशू. Why have you not brought to the notice of the government? So I have done my duty. If still the government is not going to act upon the atrocities, the negligence and the failure of the police and correct themselves, then I will be forced to go to the court. I'll be forced to go to the court. It's the failure. I'm going to go to the court. Aur ye Hyderabad ka naam, Hyderabad ka brand ko kharab kar rahe hain. और मारना पीटना क्या है साहब. आप एक खुसुरवार को फांसी पे लटकाइए आप मार नहीं सकते. आप लाठी उठा के मार रहे हैं आप घर में घुस के मार रहे हैं आप. क्या आपके किसी एमएलए या किसी मिनिस्टर के बच्चे को अगर पुलिस की लाठी लगेगी तो क्या आप और हम खामोश बैठेंगे. वो गरीब के बच्चे को मारा जा रहा है पीटा जा रहा है वो गरीब का बच्चा मेरा बच्चा है. मैं कह रहा हूं अगर पुराने शहर में पुलिस आएगी तो अकबरुद्दीन ओवैसी ठहरेगा ओल्ड सिटी के गलियों में 11 बजे के बाद. देखता हूं किसकी हिम्मत है किसको मारते हैं. ठीक है जो भी लॉ एंड ऑर्डर का मसला पैदा होता उसकी जिम्मेदार हम नहीं रहेंगे हुकूमत रहेगी. हुकूमत रहेगी. हम गांजा बंद करो कह रहे हैं शराब बंद करो मुजरिमीन को जेल में डालो हम कह रहे हैं मासूमों को नहीं मारो. मासूमों को नहीं मारो. मासूम को मार रहे हैं. गांजा कहां से आ रहा पुलिस को नहीं मालूम सब मालूम. शराब कहां से आ रही नहीं मालूम सब मालूम. सट्टा कहां हो रहा नहीं मालूम मालूम सब मालूम. पुलिस बंद करना चाहती है तो एक दिन में बंद कर सकती है. नहीं बंद करना चाह रही इस वास्ते आ रहा है. ब्राउन शुगर व्हाइट शुगर सब आ रहा है. मैं उम्मीद करूंगा कि हुकूमत पुलिस को इंस्ट्रक्शंस देगी और मासूम लोगों को मारने पीटने से रोकेगी. सर दो ओवरऑल क्राइम रेट. अरे आप बैठ जाओ आप लोग बैठ जाइए. जरूरत नहीं है बोलने दीजिए. मैं इसलिए कह रहा हूं आप लोग नहीं समझ रहे मेरी बात को. जीएचएमसी का इलेक्शन है पुलिस की नाराजगी होगी. शहर में पहले आपकी तादाद कम है मजबूर हो रहे हैं यहां से लेने के लिए है तो कुछ नहीं है अब उसके बाद भी कुछ नहीं होगा. इसलिए कह रहा हूं करेक्ट करने के लिए बोल रहा हूं. करेक्ट नहीं करना चाहते तो ना करें. लॉ एंड ऑर्डर के वक्त हुकूमत
को पता चलेगा कि क्या होगा, क्या होगा पता चलेगा। अरे जो नाइंसाफी हो रही है उस नाइंसाफी पे आवाज उठाना हमारा काम है, हमारी जिम्मेदारी है। हम खामोश बैठने के लिए नहीं आए हैं। आपके जैसा एक मर्तबा आए, दूसरी मर्तबा नहीं आए, तीसरी मर्तबा आए, चौथी मर्तबा नहीं है, छह मर्तबा बार बार आया हूं। इस वजह से आया हूं कि बेबाक हूं और किसी से डरता नहीं हूं और अपनी बात को बयान करता हूं। कोई किसी की मजाल नहीं कि हमारी बात को रोके। ओवरऑल क्राइम रेट ऑफ इंक्रीज बाई 2% इन 2023 वन कंपेयर टू 22 अकॉर्डिंग टू हैदराबाद कमिश्नरेट एनुअल राउंड ऑफ रिपोर्ट ऑफ 2023 सर। और टोटल ऑफ 24,821 केसेस अभी रजिस्टर्ड सर, पूरे डिटेल्स है मेरे पास। मैं ये बात कहूंगा कि एक महीने में इन दिस मंथ सर, ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर, 25 मर्डर्स हुए। मैं 10 साल का भी फिगर दिया, अंग्रेजी नहीं आती आपको तो मैं क्या करूंगा। अब आप समझ रहे तो मैं क्या करूं, आपके मिनिस्टर्स भी नहीं समझते मेरे फिगर्स को, आप लोग भी नहीं समझ रहे, तो मैं क्या कर सकता हूं सर। मैं नहीं पढ़ा हुआ हूं, मैं तो कल बोला मैं नहीं पढ़ा हुआ हूं, बोला मैं नहीं पढ़ा हुआ हूं, बोला साहब नहीं, मैं कहां पढ़ा हुआ हूं। देखिए सर, हमारे को लॉ एंड ऑर्डर को अच्छे से अच्छा करना है। लॉ एंड ऑर्डर के जरिए क्रिमिनल्स को हमको रोकना है, गांजे को रोकना है, ड्रग्स को रोकना है, सट्टे को रोकना है, गैमलिंग को रोकना है, मर्डरर्स को रोकना है, और सिटी में जो यंगस्टर्स हमारे जो ड्रग्स के तरफ जा रहे हैं इसको रोकना जरूरी है सर। और ये बात इसलिए कह रहा हूं मैं क्योंकि ये बढ़ते जा रहे हैं। एंड ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर, देयर इज वन मोर वेरी इंपॉर्टेंट इशू which I needs to bring to the kind notice. So this is about the new criminal laws. So the new criminal laws were passed in the parliament without being discussed. And many police officers are unaware of these new criminal laws. We need to have training classes or we need to move a resolution stating that the state of Telangana is not going to accept this new criminal laws. This is very important, sir.